देखो बच्चों, हमारी गाड़ी जा रही है कंटेनर जोड़ने के लिए। देखो कैसे मुड़ के जाएगी। देखो कैसे जा रही है बच्चों। अब पीछे आएगी। देखो कैसे पीछे जा रही है बच्चों हमारी गाड़ी कंटेनर जोड़ने के लिए। देखो कैसे जोड़ेगी अभी बच्चों। देखो कैसे जोड़ रही है। जुड़ चुका है बच्चों हमारा कंटेनर। अब जाएगी। देखो कैसे जा रही है बच्चों। कितनी स्पीड से जा रही है पक्की रोड से होते हुए बच्चों। देखो कितनी अच्छे से जा रही है। देखो कितनी स्पीड से जा रही है बच्चों। अब इधर मुड़ेगी। देखो कैसे पानी बरस रहा है बच्चों। बूंदें कैसे गिर रही हैं। कितनी तेजी से बारिश हो रही है बच्चों। देखो कितने अच्छे से बारिश हो रही है बच्चों। अब यहाँ पर मुड़ेगी। देखो कैसे रोडें यहाँ पर खुली हैं। देखो बच्चों कितनी रोडें हैं। देखो कैसे जा रही है हमारी ट्रक बच्चों। देखो अब यहाँ पर हमारी ट्रक रुकेगी। देखो कैसे मुड़ के भी जाएगी। देखो बच्चों हमारी ट्रक खड़ी हो चुकी है।